अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ये हमारे घर के पास में एक कंपनी बाग है, ये वहाँ का शूट है। आप सिर्फ इसकी ब्यूटी चेक करें, यहाँ की सफाई चेक करें और यहाँ के नेचुरल आवाज़ें परिंदों की सिर्फ महसूस करें। सुननी नहीं है, सिर्फ महसूस करनी है आपने, फिर आपको देखना कितना सुकून मिलता है। ओके, मैं अब खामोश रहूँगी, आप बर्ड्स की आवाज़ सुनें और साथ साथ अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और बताइएगा कैसी लगी हैं आपको साउंड्स। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। आप जस्ट आवाज़ सुनें।